तमन्ना जी आपके चाहने वाले आपको फ़ोन किए हैं। किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, सो कृपया करके उनका फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो तमन्ना जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल। तमन्ना जी, आप क्या कर रहे हो? आप कहाँ पर बिज़ी हो? किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, सो कृपया करके उनका फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो तमन्ना जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।